दोस्तों, या पुलिस वाला 1 साल से भूखा होता है तो वह बहुत ही मजे से लैया खा रहा होता है और दूसरी तरफ हवलदार चोर को मार मार के भूसा बना रहे होते हैं। इधर पुलिस वाले के गले में लैया फंस जाती है तो वह पानी ढूंढने लगता है, लेकिन वहाँ पानी ही नहीं होता है तो वह लैया को फेंककर वहीं पर बेंच पर लेटकर अजीब अजीब हरकतें करने लगता है। और इधर यह चोर हवलदार को धक्का देकर वहाँ से भाग जाता है। तो यह दोनों हवलदार पुलिस वाले के पास जाते हैं और उसकी मदद करने लगते हैं, लेकिन इधर यह भला चोर आदमी पुलिस के लिए पानी लेने आया होता है और नल को हिलाता है तो पंप ही टूट जाता है। तो वह बाल्टी उठाकर पानी लेने के लिए किसके घर में घुस जाता है और तभी उसे घर की महिला उसे धक्के मार कर बाहर फेंक देती है। दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब।